बंटा कार बजाकर अपनी अमीरी दिखाता है ताकि चंपा उससे पट जाए, लेकिन तभी ये लंबू अपनी कार बजाकर चंपा को पटाना चाहता है। तभी ये चंपा देखती है कि ये बंटा की कार में तो शीशा तो ऑटोमेटिक खुल जाता है, जिससे ये लंबू भी कहां हार मानने वाला होता है, जो तो अपनी कार के गेट को जैसे तैसे खोलकर उसके शीशे को पुराने तरीके से खोलता है, जिसमें उसकी पूरी ताकत लग जाती है। लेकिन तभी चंपा देखी है कि बंटा तो अपने जेब में से चाबी निकालकर उसे एक क्लिक करके अपनी कार की डिग्गी खोल देता है, जिसके बाद ये लंबू भी अपनी खटारा कार की डिग्गी को खोल देता है। जिसके बाद अब लंबू की बारी होती है, जो तो अपनी कार को छीलने लगता है। उसके बाद अब बंटा का अपनी कार को छीलने का नंबर आता है। बाद में बंटा के साथ जो हुआ, लेकिन उसे देखने से पहले अगर तुम एक जीनियस हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ 2+3 कितने। बाद में बंटा हार जाता है और चमेली लंबू के साथ चली जाती है।